नाज़रीन, आपने पाकिस्तान में महंगी तरीन लग्जरी गाड़ियों के मजे तो देखे ही होंगे, लेकिन अब बस में सफर करते हुए बड़ी लेमोजीन बस के मजे भी लूटिए। और ये देखें कि ये गाड़ी की तरह बिल्कुल खुलता है। ये मैंने बटन दबाया, ये इसका लॉक खुल गया। खाना पीना है तो आपको उसको सेव करना है और लॉन्ग टर्म आपको कराची से कोयटा लेके जाना है, तो साथ ही साथ इसके अंदर जो है ये डीप फ्रीजर भी दिया हुआ है। इसमें आप अपने कोल्ड ड्रिंक रख सकते हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हक पाकिस्तान के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं हक पाकिस्तान मोहम्मद जुनैद असदी के साथ। नाजरीन, आज मैं इस वक्त अल मुनीर स्लीपर लेमोजीन बस सर्विस पर मौजूद हूं, जो कि सुराब रोड के मकाम पर मौजूद है। नाजरीन, आपने पाकिस्तान में महंगी तरीन लग्जरी गाड़ियों के मजे तो देखे ही होंगे, लेकिन अब बस में सफर करते हुए बड़ी लेमोजीन बस के मजे भी लूटिए। वो कैसे, ये तमाम तर चीजें मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो आपने इस वीडियो को बिल्कुल आखिर तक देखना है। तो आइए आप लोग मेरे साथ। जो आपको नजर आ रहा है ये बिल्कुल गाड़ी की तरह है, और आपको वहां से नजर आ रहा होगा कि ये एक बड़ी सी गाड़ी है। दिखने में आपको ऐसे लग रहा होगा, लेकिन ये बड़ी सी गाड़ी नहीं बल्कि ट्रिपल टिकर बस है। और ये देखें कि ये गाड़ी की तरह बिल्कुल खुलता है। ये मैंने बटन दबाया, ये इसका लॉक खुल गया और ये बिल्कुल खुल गया। आप इसका इंटीरियर देख सकते हैं कि बड़ा ही खूबसूरत और बिल्कुल कार की तरह इसका इन्वायरमेंट है। ये शीशा भी उतर जाता है, इसका बटन दिया हुआ है। और साथ में ही अगर हम बात करें इसके इंटीरियर की, तो आइए इसका इंटीरियर भी हम आपको अंदर से दिखाते हैं। जी तो नाज़रीन, ये देखें, आपने इसके अंदर 34 इंच की LED लगी हुई है और साथ में इंटरकॉम भी दिया हुआ है। जैसा कि कार के अंदर डैशबोर्ड होता है, तो इसमें भी एक डैशबोर्ड दिया हुआ है और लाइट वगैरह का सिस्टम भी दिया हुआ है। मजीद और क्या क्या इसके अंदर फंक्शंस हैं, किस तरीके से इसमें आप बैठ सकते हैं और किस तरीके से आप यहाँ आने के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं, तमाम तर चीज़ें मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। तो आ जाएं। जी नाज़रीन, अब मैं इस वक्त बैठने वाला हूँ इस लेमोजीन गाड़ी में, जो कि ट्रिपल टिकर बस है। और ये देख सकते हैं कि बिल्कुल मज़े के साथ आराम से बिल्कुल पुरसुकून होकर जो है आप इसमें लेट भी सकते हैं। और देखें, पाँव बिल्कुल मेरे आसानी के साथ जो है वो बिल्कुल पुरसुकून है। कार में तो अक्सर ऐसा होता है कि कैपेसिटी कम होती है, लेग स्पेस बिल्कुल कम होता है, लेकिन ट्रिपल टिकर जो ये बस है लेमोजीन, इसके अंदर जो है आप देख सकते हैं बिल्कुल कंफर्टेबल होगा, बिल्कुल आसानी के साथ जो है आप इसमें बैठ सकते हैं। अच्छा, मैं बात करूं इसके डैशबोर्ड की, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है एक इंटरकॉम भी दिया हुआ है। साथ में ये इंटरकॉम है, अगर आपने किसी से कांटेक्ट करना है, ऊपर कुछ भी मंगवाना है, या आपका कोई दोस्त है वो ऊपर स्लीपर में बैठा हुआ है, तो आप उससे जो है यहाँ पर मेंशन किए हुए नंबर पे 801 के ऊपर जो है आप कांटेक्ट करके कुछ भी बात भी कर सकते हैं। और कुछ मंगवाना हो आपने, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नाजरीन कि बिल्कुल आसानी के साथ आप यहाँ से, आपको चाय पीनी है, बिरयानी खानी है, भूख लग रही है, रिफ्रेशमेंट है, आपने इंटरकॉम से कॉल करनी है और यहाँ से आपको वो चीज़ दे दी जाएगी। और साथ ही साथ आपके पास कोई कोल्ड ड्रिंक है, सॉफ्ट ड्रिंक वगैरह है, आप जो है यहाँ पर डैशबोर्ड के ऊपर रख सकते हैं। और साथ में आप देखें तो यहाँ पर टाइम के लिए जो है एक घड़ी भी लगाई हुई है साथ ही साथ। और अगर मैं बात करूँ इसके इंटीरियर की, तो ये 34 इंच का LED दिया हुआ है। खूब मज़े के साथ आप जो है अपने सफ़र को एंजॉय कर सकते हैं। और कोयटा जैसे शहर के अंदर उसके नज़ारे तो बड़े ही खूबसूरत हैं कोयटा के, और कोयटा तो वैसे ही मशहूर है, उसके नज़ारे बड़े खूबसूरत हैं। और तो आप जो है बिल्कुल कार जैसा इन्वायरमेंट ले सकते हैं, और कोयटा के जो खूबसूरत मनाजिर हैं उसको आप अच्छी तरीके से एंजॉय कर सकते हैं। बस में तो ऐसा होता है कि आप बस में बैठ गए ऊपर और बस सो गए, लेट गए, लेकिन इसमें आप बिल्कुल अपने नज़ारे देख सकते हैं। और अगर मैं बात करूं इसमें सिटिंग कैपेसिटी की, तो इसके अंदर जो है कमोबेश 2 अफराद बिल्कुल आसानी के साथ सिटिंग कैपेसिटी जो है, ये देखें 2 अफराद की इसमें जगह है और 2 अफराद इसमें बिल्कुल आसानी के साथ ये बैठ सकते हैं। अच्छा, और अब मजीद में बात करूं, आपके पास कोई सॉफ्ट ड्रिंक है, कोई खाना पीना है, तो आपको उसको सेव करना है और लॉन्ग टर्म आपको कराची से कोयटा लेके जाना है, तो साथ ही साथ इसके अंदर जो है ये डीप फ्रीजर भी दिया हुआ है। इसमें आप अपने कोल्ड ड्रिंक रख सकते हैं, खाने पीने की चीज़ें आप इसमें सेव करके ले जा सकते हैं, स्टॉक कर सकते हैं। और साथ ही साथ ये देखें कि इसमें प्लग दिया हुआ है। आपको अगर मोबाइल फ़ोन चार्ज करना है तो आप मोबाइल फ़ोन भी बिल्कुल चार्ज कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आपने अपनी USB पोर्ट दी हुई, इसी के साथ आप देख सकते हैं USB पोर्ट पर अपनी USB पे आप यूज़ कर सकते हैं। और LED के अंदर आप अपनी मनपसंद वीडियोस वगैरह आप देख सकते हैं। साथ ही साथ आपने लाइटें ऑन करनी है तो आप लाइटें भी ऑन कर सकते हैं। यहाँ पर बेल का बटन दिया हुआ है, ये बेल पुश करेंगे आप तो ऊपर से जो है जो भी पायलट है या जो भी आपको सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं उनका नुमाइंदा जो है आपके सामने आ जाएगा और आपको जो है
यहाँ से खाना पीना जो भी है वो आपको देगा। और साथ ही साथ देख सकते हैं कि यहाँ पे ये स्पीकर दिए हुए हैं एलईडी के, ठीक है। और अगर मैं इसके ऊपर लाइटिंग वगैरह की बात करूँ तो माशाल्लाह बड़े खूबसूरत इसका जो है इंटीरियर दिया हुआ है। और साथ ही साथ एसी जो है बिल्कुल इसमें ऐसा नहीं है कि आप नीचे बैठ गए तो आपको एसी के मजे नहीं मिलेंगे भाई, एसी के बिल्कुल भरपूर मजे मिलेंगे आपको। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है स्पीकर भी दिया हुआ है, स्पीकर के साथ ये एसी के जो है आप देख सकते हैं कि यहाँ पे पॉइंट्स दिए हुए हैं, अपनी तरफ करना चाहें, सोना चाहें। और मजे की बात है कि आप अपने लाइफ पार्टनर को भी ले जाकर एंजॉय भी कर सकते हैं, अपने सफर को मजीद दोबाला कर सकते हैं। अच्छा, मैं अगर मजीद बात करूं इसके इंटीरियर की तो ये देखें बिल्कुल कार की तरह इसका एनवायरनमेंट दिया हुआ है। ये देखें आप लॉक खोल सकते हैं, लॉक कर सकते हैं, ठीक है। आप गिलास को नीचे भी कर सकते हैं, ये गिलास नीचे हो गया इसका, ठीक है नाजरीन। और आप देख सकते हैं कि इसका जो डोर है बड़ा खूबसूरत दिया हुआ है और वेलवेट के साथ दिया हुआ है, ठीक है नाजरीन। लेमोजीन ट्रिपल डेकर बस सर्विस के हवाले से मैं आपको बता रहा था। और मजीद हम चलते हैं इसके अंदर का एनवायरनमेंट भी आपको दिखाते हैं कि अंदर का माहौल कैसा है। तो सबसे पहले आ जाइए, मैं आपको इसके अंदर का नज़ारा करवाता हूँ। जैसे ही हम अंदर आते हैं तो अंदर आके ये ड्राइवर सीट है, ये स्टीयरिंग है और साथ में ये टीवी का बटन दिया हुआ है और मजीद यहाँ पर बटन्स वगैरह दिए हुए हैं, एलईडी वगैरह भी दी हुई है। इसमें लाइटिंग का बड़ा खूबसूरत एक एनवायरनमेंट है। इसके जो छत है रूफ टॉप के ऊपर आप देख सकते हैं कि लाइटिंग लगी हुई है। और साथ ही साथ ये देख सकते हैं कि ये डबल टिकर बस है। अब इसको डबल टिकर नहीं बल्कि ट्रिपल टिकर बस कहेंगे कि ऊपर स्लीपिंग बस है ये। आप देख सकते हैं कि इसमें जो है जहाज के इसके अंदर सीट्स लगे हुए हैं। अगर आप जो है एंजॉयमेंट करना चाहते हैं, बोर हो रहे हैं, और साथ ही साथ में तो इसमें हैंड स्पून दिए हुए हैं और बड़ी एक एलईडी लगी हुई है, एसी का इसमें दिया हुआ है कि आप अपने तौर पर उसको एडजस्ट कर सकते हैं। कस्टमाइज एलईडी इसमें दी हुई है और कस्टमाइज इसके अंदर एसी भी दिए हुए हैं। इसमें आप बिल्कुल आराम के साथ सोकर अपने वक्त को गुजार सकते हैं। जी तो नाज़रीन ये देखें, मैं बिल्कुल आसानी के साथ मैं लेट गया हूँ, मेरी टांगें बिल्कुल सीधी हो गई हैं, बहुत कंफर्टेबल है और बहुत ही पुरसुकून है। अगर आप चाहते हैं बाहर का नज़ारा करना है तो आप देख सकते हैं, ठीक है। और इसके अंदर 2 अफराद हैं तो 2 अफराद के लिए 2 हेडफोन भी दिए हुए हैं। ये देख सकते हैं कि आप अपनी मर्जी का म्यूजिक वगैरह भी सुन सकते हैं ताकि कोई दूसरा डिस्टर्ब ना हो। और एलईडी के चैनल चेंज करने के लिए इसके अंदर रिमोट भी दिए हुए हैं। और अगर हम बात करें तो इसका भी डैशबोर्ड बड़ा ही खूबसूरत दिया हुआ है और ये एक स्लीपिंग बस है, ठीक है। और मजीद हम अंदर चलते हैं तो अंदर जाकर आप देख सकते हैं कि ये स्लीपर बस है और इसके नीचे बड़ी एक लेमोजीन कार का एनवायरनमेंट दिया हुआ है। ये एक तरफ मेरे 2 अफराद की सीटिंग कैपेसिटी है कि आप बिल्कुल आपको ऐसा एनवायरनमेंट फील होगा जैसे कि आप एक रूम के अंदर मौजूद हैं। जिस तरीके से अपने रूम में आप सफर कर रहे होते हैं तो अपने रूम के अंदर आप बैठे हैं। इसमें अगर आप सर्दी लग रही है तो आप कंबल ले लें। और अगर आप जो है मजीद अपने आप को एंजॉय करना चाहते हैं तो इसकी टिकट के ऊपर भी हम बात करेंगे कि ऊपर स्लीपर जो बस है डबल टिकट जो ऊपर की साइड है, इसके अंदर जो इसका टिकट है वो सिर्फ और सिर्फ 4000 रुपए है। जबकि नीचे कार वाला जो एनवायरनमेंट है लेमोजीन कार, उसका टिकट जो है वो 5000 रुपए है। जी तो पाकिस्तान के नाजरीन, ये थी आज की एक इंफॉर्मेशन जो कि हमने आप तक पहुंचानी थी। आपको पता है कि इंफॉर्मेटिव वीडियोस मैं आपके लिए बनाता रहता हूं और बड़ी मेहनत से बड़ी दूर दराज के सफर करके आपके लिए मैं आता रहता हूं। तो आप देख सकते हैं कि ट्रिपल डेकर बस जो कि लेमोजीन गाड़ी है और साथ में ऊपर स्लीपिंग बस भी है। साथ में हमने दोनों के बारे में आपको इंफॉर्मेशन दी है, आपको बता दिया है, दोनों चीजें आपको दिखा भी दी हैं कि इसके अंदर क्या क्या सहूलियात दी गई हैं। ट्रिपल डेकर बस जो कि सोहराब गोड अल मुनीर बस टर्मिनल पर मौजूद है और साथ ही साथ में कराची से कोयटा तक के ये बस जो है आपको लेकर जाती है, कोयटा से कराची आपको लेकर भी आती है। तो नाजरीन, लेमोजीन ट्रिपल डेकर जो बस है इसका नीचे का जो किराया है वो सिर्फ और सिर्फ 5000 रुपए है और ऊपर का जो स्लीपिंग का जो किराया है जो उसका आप पे करेंगे वो सिर्फ 4000 रुपये, यानी सिर्फ 1000 रुपए के फर्क से आप इसके मजे लूट सकते हैं, कोयटा के खूबसूरत मनाजिर और नज़ारे भी देख सकते हैं। तो नाज़रीन, इसी के साथ आप अपने मेजबान मोहम्मद जुनैद असदी को दीजिए इजाजत। इंशाल्लाह दोबारा एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हम हाजिर होंगे। तो देखते रहिए हक पाकिस्तान।